छोटा जंगल में बड़ा और जंगल में क्या क्या रहता है शिव? अच्छा ये बताओ बिल्ली कैसे करती है? वहाँ पर भी अच्छा बिल्ली कैसे करती है? बिल्ली कैसे आवाज निकालती है? देखे कैसे निकालती है? कुत्ता, डॉगी और बकरी, गोट, एलिफेंट और मंकी और टाइगर और कौन से एनिमल्स होते हैं जिसकी तुम आवाज़ निकाल देते हो? लायन भी निकालो। और ज़ेब्रा भी। और हॉर्स कैसे करता है? डंकी, मोगली। अच्छा वजीरा कैसे करता है? वजीरा है उसकी खिलाफ दांत होता है। हाँ। और शेर सिंह कैसे करता है? शेर सिंह शेर हग ना मारो। और बस मत करो, तुम्हारे गले में दर्द हो